एक सूखे जंगल में एक आदमी अमरूद खाकर उसका बीज फेंक देता है। पानी मिलने से बीज अंकुरित हो जाता है। एक हाथी रोज उस पौधे को पानी देने लगता है। धीरे धीरे पौधा बड़ा होकर अमरूद का पेड़ बन जाता है और उसमें फल आ जाते हैं। सभी जानवर खुशी खुशी अमरूद खाने लगते हैं। एक दिन एक लकड़हारा आता है और पेड़ को काट देता है। पेड़ गिरते ही सभी जानवर रोने लगते हैं। उसी जगह से फिर एक नया अमरूद का पौधा उग आता है। हाथी रोज उसे पानी देता है। पौधा बड़ा होकर फिर से फल देने लगता है। लेकिन हाथी अभी भी रो रहा है। किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है।